Good morning, students. Today I am going to teach skeletal system. Our today's topic is identification and location of bones. So, first, what is the skeletal system? The systematic arrangement of bones in our body is called skeletal system. Our skeletal system contains 206 bones. They are divided into two major parts. They are exoskeleton and appendicular skeleton. Exoskeleton. In this part, bone of skull, rib cage, and vertebral column are situated or studied. Exoskeleton के इस part में हम लोग skull यानी कि खोपड़ी, rib cage और vertebral column यानी कि spinal cord की हम लोग study करते हैं. Basically, this part of bones is support and protection for important organs. ये जो हमारी बोन्स होती हैं उनका मेन वर्किंग हमारे बॉडी सिस्टम को सपोर्ट करना और हमारे इंटरनल ऑर्गन्स की प्रोटेक्शन करना होता है. तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. हाँ तो स्टूडेंट्स, जैसा मैं आपको इस फिगर के थ्रू दिखाऊंगा कि इसमें एक्सोस्केलेटन क्या है और अपेंडिकुलर कौन सा है. तो जो रेड मार्कर चल रहा है ये हमारा एक्सोस्केलेटन है, ठीक है. और अब जो ग्रीन पेन से आएगा वो हमारा अपेंडिकुलर है, ठीक है. ये जितने भी बोन्स है हमारी वो अपेंडिकुलर स्केलेटन में आती है. ओके गाइस, द स्कल कैन बी डिवाइडेड इनटू थ्री पोर्शंस ऑफ द बॉडी, नेमली फर्स्ट क्रेनियम, सेकंड फेस एंड थर्ड वन इज ईयर. क्रेनियम. क्रेनियम कंसिस्ट एट बोन्स. इट फॉर्म्स फ्लोर फॉर ब्रेन टू रेस्ट ऑन एंड हेलमेट लाइक कवरिंग ओवर इट. In cranium, the first bone is frontal. Frontal is placed on the front side of the skull. It also called forehead bone. It makes eye sockets and cranial floor. After that frontal, next bone is parietal. The quantity of parietal is 2 in human skull. This bone are behind the frontal bone, which forms top side of cranial cavity. You see, the blue part of the skull is called parietal bone. Okay, your next bone is temporal bone. This quantity is also 2 in human skull. These bones are make lower side of the skull and contain middle and inner ear structure. This denotes to orange color in your figure. The next bone is occipital. Occipital is 1 in skull. It denotes from with green color. It is the backbone of the our human skull. मतलब ये जो bone होती है हमारी back wall पे होती है mainly. Next bone is sphenoid. Its quantity is also 1 and it denotes with pink color. It is shaped like a bat with 2 large wings. ये quantity में एक होती है हमारे skull में, एक bone पाई जाती है, इसको sphenoid बोलते हैं. इसका जो structure होता है bat यानी कि चमगादड़ की तरह होता है, जिसके दो लार्ज पंख होते हैं. अवर नेक्स्ट बोन इज इथमोइड. ये भी क्वांटिटी में एक ही होती है और ये इरेगुलर बोन का एक टाइप होता है. ये हमारा आप देख रहे होंगे आई सॉकेट के अंदर से रेड कलर में दिया हुआ है, तो ये इथमोइड बोन है. और ये नेजल रूफ का यानी कि जो नाक होती है उसकी छत के लिए एक पार्ट को तैयार करती है. अवर नेक्स्ट स्ट्रक्चर इन ह्यूमन स्कल इज फेस. इट कंसिस्ट ऑफ 14 बोन्स. First bone is nasal. So total 2 bones are arranged in face is called nasal. These are small bones which form upper part of bridge of nose. As you see in figure, the nasal bone is denoted with the color of skin and these are 2 in quantity. Our next bone is maxillary. These are also in 2. Maxillary bones are those who's present in upper jaw bone. It means that जो हमारे ऊपर का जबड़ा होता है वहाँ पर जो bone present होती है उसको maxillary bone बोलते हैं, ठीक है. और ये quantity में 2 होती हैं, एक नाक के left side पर और दूसरी left right side पर. Our next bone is zygomatic bones. These are cheek bones. It means इनको cheek bones ही बोला जाता है, जो कि आपका maxillary से लेके maxillary के बाद और कान से पहले ये जो bone होती है उनको zygomatic bones बोला जाता है. इनकी quantity भी 2 होती है face पर, ठीक है. नेक्स्ट बोन जो है हमारी है मैंडिबल. मैंडिबल एक बोन होती है. इट इज़ अ लोअर जॉ बोन.
ये जो हमारा नीचे का जबड़ा होता है उसकी उसकी बोन को क्या बोलते हैं, मेडिबल। और ये एक सिंगल बोन होती है जो लेफ्ट टू राइट यानी कि लेफ्ट कान से लेकर राइट कान तक आती है लोअर पार्ट से, इसको मेडिबल बोलते हैं। नेक्स्ट बोन जो हमारी है लैक्रिमल। लैक्रिमल जो बोन होती है वो थिन यानी कि पतली होती है, विच हेल्प इन फॉर्मिंग साइड वॉल ऑफ नेजल कैविटी। ये जो होती है हमारी नेजल कैविटी की साइड वॉल्स को बनाती है, जो कि आपको फिगर में पर्पल कलर की शो हो रही होगी। तो जो नेक्स्ट बोन हमारी है पैलेटाइन। पैलेटाइन भी क्वांटिटी में टू बोन्स होती हैं और इनकी जो मेन वर्किंग होती है, दिस बोन्स आर मेक बैक पार्ट ऑफ हार्ट पैलेट फ्लोर एंड पार्ट ऑफ साइड वॉल्स ऑफ नेजल कैविटी। ये हार्ट पैलेट को और फ्लोर बनाने में नेजल कैविटी का हेल्प करती हैं। इनको फिगर में रेड कलर से डिनोट किया गया है। अब जो हमारी लास्ट नेमिंग है फेस बोन्स में वो है इन्फीरियर कॉन्काय। दीज आर थिन स्क्रोल बोन्स मेकिंग काइंड ऑफ शेल्स अलॉन्ग इनर सरफेस ऑफ साइड वॉल्स एंड नेजल कैविटी। ये भी नेजल कैविटी को ही बिलोंग करती है और वही बनाती है, ठीक है। इसमें आपको देख रहे होंगे आप, ये लाइट ग्रीन कलर से दिया हुआ है नेजल कैविटी सॉरी नेजल कॉन्का के लिए। और ये भी क्वांटिटी में दो होती हैं और एक बोन अभी हमारी बच रही है जिसका नाम है वूमर। वूमर बोन जो पहली बात तो फेस में एक होती है, ठीक है। इसमें आप देख रहे होंगे डार्क ब्लू कलर से डिनोट की गई है। तो इसका जो मेन वर्किंग होती है, इट फॉर्म्स लोअर एंड बैक पार्ट ऑफ नेजल। ये लोअर यानी कि नीचे का और मजबूत पार्ट नेजल का बनाती है, जिससे हमारी नाक को शेप भी मिलता है और दूसरा मजबूती भी मिलती है। तो वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट बोन हो जाती है। ईयर, ईयर कंटेन्स सिक्स बोन्स। एज वी नो द स्मॉलेस्ट बोन ऑफ द बॉडी इज प्रेजेंट इन ईयर, दिस कॉल्ड वॉट, स्टेप्स। इट्स साइंटिफिक नेम इज स्टरप एंड इट कंटेन क्वान्टिटी ऑफ टू इन अवर ईयर। सो ईयर्स में मेनली थ्री बोन्स होती हैं और तीनों बोन दो दो क्वान्टिटी में होती हैं। फर्स्ट इज हैमर, इट्स साइंटिफिक नेम इज मेलस, ये दो होती हैं क्वान्टिटी में। सेकेंड इज एनविल, इट्स साइंटिफिक नेम इज इंसेस, ये भी दो होती हैं क्वान्टिटी में। थर्ड जो कि हमारी स्मॉलेस्ट बोन ऑफ दी बॉडी होती है यानी कि सबसे छोटी बोन होती है बॉडी के लिए, उसको बोलते हैं स्टिरप, इट मीन्स स्टेप्स, ये भी क्वांटिटी में दो होती हैं। दीज आर टाइनी बोन्स कॉल्ड ऑडिटरी बोन्स और ईयर बोन्स, इनको सुनने वाली बोन्स भी कहा जाता है और ईयर बोन यानी कि कान की हड्डियाँ भी। सो गाइस, अब मैं आपको इस मेथड से एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, इसकी वजह से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे कि आप समझ गए होंगे, जो सामने आपके एक एरो आया है वो स्कल है, इसको हम लोग स्कल बोलते हैं। जो नेक्स्ट बोन है जिस पे हमारा एरो जाने वाला है उसका नाम है क्लेविकल बोन, और इसको कॉलर बोन बोलते हैं। सो ये आपके सामने देखिए कॉलर बोन आ गई होगी, ठीक है। तो इस बोन को कॉलर बोन बोलते हैं, ये दोनों साइड होती है, ये देखिए, ठीक है। नेक्स्ट बोन पे हम लोग आते हैं। सो इसमें हम बात करते हैं रिब्स के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि स्टार्टिंग में जो सेवन रिब्स होती हैं उनको बोलते हैं ट्रू रिब्स। सो ये यहाँ से स्टार्ट होती हैं, ठीक है। तो इनको हम लोग बोलते हैं ट्रू रिब्स, ठीक है गैस। इनको ट्रू रिब्स इसलिए बोला जाता है कि जैसे कि आप ये देख रहे हैं जो रेड कलर की बोन है उसको हम लोग बोलते हैं स्टेरनम, ठीक है। तो इनको जो ट्रू रिब्स बोला जाता है वो इस वजह से बोला जाता है क्योंकि ये स्टेरनम से डायरेक्टली कनेक्टेड होती हैं बाय थ्रू लिगामेंट्स, ठीक है। जैसा कि आप ये देखिएगा, ये देखिए, ठीक है गाइस, ये देखिए, ठीक है। अब जो नीचे वाली बोन है वो क्या है, इसके लिगामेंट को, ये देखिए आप, ये जो नीचे वाली बोन है वो पहले इसके लिगामेंट को टच करती हैं, उसके बाद ये देखिए, ठीक है, इसके लिगामेंट को टच करती है, फिर ये लिगामेंट आगे बढ़ के उससे स्टर्नम से टच होता है, जैसे कि ये देखिए, ठीक है। दैट्स वाई इन रिब्स को क्या बोला जाता है, ट्रू रिब्स, जो स्टार्टिंग की सेवन होती हैं। हम लोग बात करते हैं फॉल्स रिब्स की। जो लास्ट की बची हुई फाइव रिब्स होती हैं, फाइव पेयर ऑफ रिब्स होती हैं, उनको बोलते हैं फॉल्स रिब्स। थ्री ये हैं, वन टू थ्री, दिस वन फोर एंड दिस वन फाइव, ठीक है। ये फाइव पेयर्स हो गए, इनको बोलते हैं फॉल्स रिब्स। इनको फॉल्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि स्टर्नम से डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं होती हैं, ठीक है। इसमें एक काइंड और आता है जिसको हम लोग बोलते हैं फ्लोटिंग रिब्स। फ्लोटिंग रिब्स क्या होती हैं वो देखते हैं हम लोग आगे। हाँ तो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं फ्लोटिंग रिब्स में बताने वाला था। सो वन टू यानी कि ये जो दो पेयर्स होते हैं उनको बोलते हैं फ्लोटिंग रिब्स। ये आपको दोनों साइड में दिख रही होंगी, दिस, ठीक है।
इनको फ्लोटिंग क्यों बोलते हैं? बिकॉज वो स्टेंडम से कनेक्टेड होती ही नहीं है, ठीक है, किसी भी थ्रू से वो स्टेंडम से कनेक्टेड नहीं होती है, वो सिर्फ वर्टिब्रा से निकलती हैं और वहीं पे उनका एंड हो जाता है। सो ये आपको रिब केज आई थिंक समझ में आ गया होगा। सो ये जो पूरा रिब केज है वो आपका होता है 24 बोन्स का, ठीक, ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ये 24 बोन्स का होता है, ठीक। अगर हम इसमें इसको इस पार्ट को शामिल कर देते हैं, यानी कि इस बोन को शामिल कर देते हैं, तो 25 बोन्स हो जाती हैं। इसको हम लोग स्टर्नम बोलते हैं। ये जो बोन्स हो गए इसको हम लोग रिब केज बोलते हैं। क्लेविकल बोन मैंने आपको बता ही दी है क्लेविकल बोन क्या होती है, ठीक है गाइस। तो ये आपका कंप्लीट हो गया यहाँ का ये सेशन रिब केज वाला। हम लोग आगे वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। ओके गैस, आज जितना पॉसिबल हो पाया उतना मैंने कर दिया है। तो आज हमारा स्कल कंप्लीट हो चुका है, रिब कंप्लीट हो चुका है। अब जो हमारा वर्टिब्रल कॉलम बाकी है उसको मैं नेक्स्ट सेशन में कंप्लीट करूँगा। एक्चुअली वर्टिब्रल कॉलम ना कराने के पीछे एक और कारण है, क्योंकि वो खुद एक अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, दैट्स व्हाई मैंने उसको नहीं करवाया है, ठीक है गैस। वीडियो लंबी हो जाती है और अपने पास इतना टाइम भी नहीं है कवर करने के लिए, दैट्स व्हाई नहीं करवाया। ओके ओके।